आज मेरे सफर का साथी है ब्रह्मपुत्र मेल। हमको जाना है पटना। टिकट काउंटर पर जाकर 85 टका का ये पर्ची लेते हैं। ट्रेन का समय था 7:10 में, तो हम चल देते हैं प्लेटफॉर्म की तरफ। लोग भी जब एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाए तो हमेशा पैदल पुल का उपयोग करे। ठीक है, समझिए। बाकी हम तो जाने वाले हैं लिफ्ट से। और इस बच्चे को हम एक ही बात बोलना चाहेंगे, पगल हट जो बाबू ने तो मुँह आ जेव। तो हमारी गाड़ी आने वाली थी प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे। जैसे ही 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे पहुंचते हैं, ऐसा लगता है गाड़ी मेरा ही इंतजार कर रही थी। तुरंत उधर से आ जाती है और गाड़ी के आते ही हम फर्स्ट एसी की तरफ दरबड़ लगा देते हैं। फिर हमको अपना गरीबी याद आता है। उल्टे पांव वापस जनरल डब्बा के पास आ जाते हैं। जनरल डब्बा का हाल देख के तो मेरा फट के हाथ में आ जाता है और हम वही बेहोश हो जाते हैं। हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। वाह मोदी जी, वाह वाह।